हेलो दोस्तों, हेल्थ इज़ वेल्थ चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मानसून के मौसम में अक्सर सर्दी जुकाम खांसी वगैरह की प्रॉब्लम नॉर्मल बात है। तो आज उसी के बारे में हम बात करेंगे और उसके उसके लिए कौन सी दवाई लेनी चाहिए सर्दी जुकाम जो कि बिल्कुल से जड़ से ठीक हो जाए। तो उसके लिए हम 5 दिन का कोर्स बताऊंगा मैं आप लोगों को आज, जिससे कि सर्दी जुकाम और खांसी की प्रॉब्लम बिल्कुल से बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और हाँ, अगर बाई चांस ज़रूरी नहीं कि इसी मौसम में हो, अब कभी भी इस मेडिसिन को 5 दिन लगातार खाएंगे तो पुरानी से पुरानी कफ प्रॉब्लम वगैरह सब ठीक हो जाएगा इससे। तो चलो बताता हूँ कौन सी मेडिसिन लेनी है आपने। तो उसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले बताऊँगा, ये है रेस्टेकनिन कैप्सूल 250 mg का, एबॉट कंपनी का आता है और इसका प्राइस है 12 रुपये 40 पैसे 10 गोलियों का, 10 कैप्सूल का। और इसको लगातार 5 दिन खाना है। ये 250 mg में है और सुबह शाम लेना है इसको एक एक कैप्सूल। और इसके साथ में ही लेना है हमको ये एक जेफ टैबलेट आती है जो एंटी कफ टैबलेट है। इसका फार्मूला है शायद एफड्रिन हाइड्रोक्लोराइड ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड क्लोरोफेनामाइन मिली टैबलेट। तो इसको दोस्तों इसी के साथ लेनी है एक एक टैबलेट सुबह शाम। ये बहुत ही सस्ती है, 10 रुपये की 20 टैबलेट आती है ये। तो आपको ये नॉर्मल किसी भी केमिस्ट शॉप पे मिल जाएगी। और फिर एक और टैबलेट इसके साथ खानी है आपने, डेक्सामेथासोन टैबलेट है ये भी बहुत ही सस्ती है, 4 रुपये समथिंग की है, 20 गोलियों का प्राइस है इसका। तो इसको भी सुबह शाम इन्हीं के साथ लेनी है। और ये है कफ सिरप एलकॉफ, इसका ऑरेंज फ्लेवर है, ये एल्कम कंपनी का आता है। और इसमें फार्मूला है ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड टर्बुटालिन सल्फेट ग्लूसोफिन एंड मेंथोल सिरप, 65 रुपये इसका प्राइस है। और इसको 2-2 चम्मच पीना है सुबह शाम। तो ठीक है फ्रेंड्स, एक ये टैबलेट खानी है आपने और एक ये जेफ का खाना है और ये टेट्रासाइक्लिन 250 वाला इसी के साथ, तीनों में से एक एक लेना है सुबह शाम 5 दिन लगातार। और ये सिरप। तो दोस्तों, इससे आपका पुराने से पुराना कफ का प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और एंटी एलर्जिक भी है, ये सब है इसके अंदर। तो ठीक है फ्रेंड्स, मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में घंटे का बटन है उसको दबाना भी ना भूलें। तो ऐसे ही मैं आपको मेडिसिन के बारे में जानकारी देता रहूँगा, उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा। ओके फ्रेंड्स।